अभी हमें एक गाय नजर आया है, उसका थोड़ा सा सीन दिखाते हैं। आप आइए उस गाय को देखिए, वहाँ पर दिख रहा होगा। हम लोग को देखकर वो डर गया है, क्योंकि वो लोग इंसान को देखकर तो बहुत ज्यादा डरता है। देखिए भाग गया। हम लोगों को तो लग रहा है कि ये अच्छा लोकेशन होगा, बहुत अच्छा लोकेशन लग रहा है ये। अच्छा हमारा वाला गन ठीक है।